वेलकम दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल महाकाल हेल्थ सॉल्यूशन में। हम बात करेंगे आज बेंटिलेक्स एलएस जूनियर सिरप के बारे में। बेंटिलेक्स एलएस जूनियर सिरप है क्या? इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें लेवोसल्यूटामिड, अम्रोक्सोल एंड गुआफेंसिन पाया गया है। अब बात करते हैं इसके यूजेस की। तो इसका यूज जैसे कि आपको बच्चों को बलगम वाली खांसी है, सूखी खांसी, एलर्जी वाली खांसी है, आपको खांसी ठसका दे के आती है, या आपको बार बार खांसी आ रही है, सुबह शाम खांसी आ रही है, तो आप बच्चों में इन सारी चीज़ों में आप इसका यूज कर सकते हैं। बात करते हैं इसके डोसेज की, तो इसका डोसेज आपको डॉक्टर दोनों के साथ किया जाएगा, क्योंकि आपके बच्चे की एज कितनी है, वेट कितना, उस आधार पर दिया जाएगा। क्योंकि बच्चे के आधार पर वेट के हिसाब से दिया जाता है, और एज के देखकर अपने आप से ना लें, कि पहले डॉक्टर को जरूर दिखाएं, उसके बाद यूज करें। अब बात करते हैं अपन इसकी एमआरपी की, तो इसकी एमआरपी 79 रुपये है। आपको किसी मेडिकल स्टोर में 70 रुपये करीब मिल जाएगी आपको। प्लीज वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दी। थैंक यू।